यार ज्यादा है भाई। अंडरपास को बंद कर दिया। अंडरपास में शायद भरा होगा। गाड़ी आ रही है अंडरपास में, गाड़ी आ रही है। अभी तक पानी नहीं है ज़्यादा। नाला तो है, नाला बहुत लोग अंडरपास की तरफ। इतना भी नहीं है जितना बैंक के लगने में जाता है। हैं? बंद हो गई। बुलेट जल्दी के चक्कर में भगाना था उधर से।